सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। और इस वीडियो में जा रहा हूँ बाइक की सर्विस करवाने। ऑयल चेंज करना है, पीछे के ब्रेक शू घस गए वो नया डालना है और वॉश कराना है। तो ये वाले पार्ट में पता नहीं क्यों ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हो पाई थी, कुछ माइक का प्रॉब्लम होगा, तो मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ। आगे चल के उसके अंदर पूरी अच्छे से वॉइस है। तब तक के लिए मैं म्यूज़िक लगा देता हूँ, हम सर्विस सेंटर जब तक पहुँचते हैं आप देखो। कुछ समय पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ था, मैं उसी के बारे में यहाँ पे बता रहा हूँ कि हाँ इसी जगह पे मेरा हुआ था और ये चोट के निशान है, हाथ वाथ पे और पैर पे लग गया था। तो भाई सर्विस सेंटर पे आके मैं यहाँ पे भैया से पूछ रहा था कि भाई ये हो जाएगा क्या, खाली है मतलब, और बता रहा था क्या क्या करना है। तो फिर भैया को एग्जॉस्ट साउंड बहुत अच्छा लगता है, तो फिर भैया जाते हैं, एक राउंड मार के आते हैं। उसके बाद अपनी गाड़ी लगती है, फिर काम के लिए सर्विस स्टार्ट होता है इसका। पता नहीं क्या हो गया यार, माइक से अच्छे से आवाज़ ही नहीं रिकॉर्ड हो रही है। वहाँ पे काम चल रहा है, मैं सोचा रिकॉर्ड करके आप लोग को भी दिखाता, पर माइक से रिकॉर्ड ही नहीं हो रहा अच्छे से कुछ भी। तो देखो भाई, गाड़ी चली गई अपनी ऊपर, दिखाते हैं तुमको पास से क्या हो रहा है। पहले लग रहा है ब्रेक शू चेंज करेंगे भैया, उसके बाद आगे का काम होगा। देखना भैया, इसका टायर बड़ा है ना, तो ये हंटिंग होता है, इधर उधर पलट मत जाए गाड़ी। डबल स्टैंड पे बढ़िया से खड़ी नहीं होती। हाँ कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे हिल तो नहीं रही ना। हाँ ठीक है, गिरेगी नहीं, पर थोड़ा देख लेना संभल के। गिर भी गई तो दिक्कत नहीं है, खुद को बचा लेना, गाड़ी टूटेगी कोई बात नहीं। फोकस कर, देखो तो यहाँ से टूट गया, तोड़ना ही पड़ा ना भाई, कोई और इलाज ही नहीं था, और जाम हो गया था बिल्कुल। तो लगा भी दिया है भैया ने नया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ये देखो टूटा है, ये हमारा नया वाला बोल्ट है, ये अभी लग जाएगा उसमें। मोबिल निकलना शुरू हो गया है, ड्रेन हो रहा है मोबिल। खोल दिया भैया ने नट, देखते हैं कितना मोबिल निकलता है। मोबिल के हालात देख रहे हो भाई, चेक करो, बिल्कुल काला हो गया है, बिल्कुल काला कार्बन निकल रहा है, उसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स दिख रहे हैं, बिल्कुल छोटे छोटे। ध्यान से देखने पे ना इतने छोटे छोटे से पार्टिकल दिख रहे हैं उसके अंदर। ये अपना टायर निकल गया, ये आ गया टायर बाहर भाई। ब्रेक शू भैया टूटा है क्या? ब्रेक शू खत्म हो गया या टूट गया? दिखाना जरा हाथ में निकालने के बाद। ब्रेक शू अपना ख़त्म हो गया है, मुझे लगा कि कहीं स्टंट वगैरह करते समय टूट ना जाए, एक बार टूट गया था बीच में से ही, साइड की पट्टी। भैया दिखाइएगा थोड़ा, अभी दिखाता हूँ मैं तुम लोग को, देख रहे हो चिकना माल आ गया बिल्कुल। यहाँ से एक बार स्टंट करते टाइम यहाँ से टूट गया था, तो मुझे लग रहा था वापस से वही तो नहीं हो गया। नहीं ठीक है, चलो नया पड़ेगा। ये नया वाला पड़ रहा है। कौन सा कंपनी है भैया ये? मतलब ठीक है ना, बढ़िया कंपनी है ना, ओरिजिनल में? ओरिजिनल तो नहीं है, बढ़िया होनी चाहिए बस। देख लो भाई, नया पड़ रहा है ब्रेक शू। गाड़ी को धुलवाएंगे भी भाई, देख रहे हो बहुत गंदी हालत हो रखी है इसकी। साफ सफाई चल रही है, घिसा पोती। तो भाई ब्रेक शू और ऑयल चेंज हो चुका है गाड़ी का। अब एक बार थोड़ा चला के भी देख लेता हूँ, और तेल डलवाना था वो भी डलवा लूँगा, फिर आके अपन गाड़ी को वॉश करा लेंगे। इतना अच्छा काम है, चलते हैं फटाफट। टेस्टिंग ज़रूरी है भाई।
समझ रहे हो ना। गाड़ी आप ही धोते हैं क्या? आ रहे हैं। पता नहीं यार ब्रेकों का क्या हाल चाल है, समझ में नहीं आ रहा उतना। लग रही हैं ब्रेकें बढ़िया से। लोग देख रहे हैं भाई। ओ ये देखो भाई, जलवे देख रहा हूँ अंकल के। एग्जॉस्ट लगा के कुछ फ़ायदा नहीं है, आवाज़ तो आ नहीं रही। क्या फ़ायदा है ऐसे एग्जॉस्ट मॉडिफिकेशन का, कुछ एग्जॉस्ट से आवाज़ ही ना आए। छोड़िए, शादी चला लेते गाड़ी। यहीं पे चलो भाई, वॉशिंग हो गई। अब भाई सब काम हो गया है, तेल वगैरह डाल दिया सब, और अब गाड़ी धुल रही है। धुलने के बाद जाएंगे घर पे, धुलवा लेते हैं गाड़ी को। उसके बाद फिर मैं बात करता हूँ आप लोग से मोटो ब्लॉग पे। गाड़ी हो गई अपनी रेडी टू गो हो चुकी है। गाड़ी का काम वगैरह सब हो चुका है। रिएक्शन देखो सामने वालों का, कैसे देख रहे हैं। तेल वगैरह हमने डलवा ही लिया था, सब काम हो चुका है। अब चलते हैं इस तरफ। अभी काम हुआ है ना भाई, प्लग में धुलाई हुई है गाड़ी की, तो प्लग में पानी चला गया। इसके लिए बार बार गाड़ी बंद हो जा रही है अपनी, समझ रहे हो। इसकी पुरानी बीमारी है, इसके प्लग में जब पानी चला जाता है तो ये बार बार बंद होने लगती है। चल रहे हैं हम घर की तरफ। बेसी साउंड आ रहा है, बिल्कुल मज़ेदार। हाँ मोड़ लो, पहले यही कर लो तुम भोसड़ी वाले। इतने चूतिया भरे पड़े हैं ना भाई, क्या बोलना है इन लोगों को। ना इधर देखना है ना उधर देखना है, बस मन कर दिया यहाँ गाड़ी मोड़नी है मोड़ दो। भाई साहब ऐसा लग रहा है गाड़ी फ्लेम फेंक रही है, वैसी आवाज़ आ रही है बिल्कुल बुम बुम बुम। भाई साहब मज़ा आ रहा है यार, आवाज़ सुन के बिल्कुल मज़ा सा। डाउनशिफ्ट जो मज़ा आता है ना भाई, गाड़ी खींचो और उसके बाद स्पीड के हिसाब से बिल्कुल ऑन टाइम
दाएं शिफ्ट जो मारोगे ना, फिर जो गाड़ी की आवाज़ आती है ना एग्जॉस्ट की, कोई फेल नहीं कर सकता भाई उस आवाज़ को, कोई नहीं फेल कर। चलो भाई ठीक है, मिलते हैं अब अगले ब्लॉग में। अब ब्लॉग यहीं पे एंड करने का टाइम आ गया है। बाय बाय, टेक केयर।